वेलकम बैक टू अवर इस्लामिक स्टूडियो चैनल। आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं AK8 वायरलेस माइक्रोफोन का। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इसको अपने एंड्रॉयड फ़ोन में कैसे कनेक्ट करें। लेट्स गो, अब इसका रिव्यू करते हैं। और इस वीडियो के एंड में हम आपको बताएंगे कि इसको अपने फ़ोन से कनेक्ट कैसे करें। इसकी डिवाइस को फ़ोन से कनेक्ट करें और माइक्रोफोन को के बटन से ऑन करें। और आप जो ये वॉइस सुन रहे हैं ये भी इसी माइक्रोफोन से रिकॉर्ड की हुई है। आपको ये वॉइस कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना।